हाय एवरीवन, वेलकम बैक टू आवर यूट्यूब चैनल। आज का जो अपना टॉपिक है वो कम्युनिटी हेल्थ नर्सिंग का टॉपिक है। वूपिंग कफ, जिसको अपन पर्टूसिस भी कहते हैं। ये वूपिंग कफ एक बैक्टीरियल डिजीज है, बैक्टीरियल इलनेस है, जो ये टॉपिक एग्ज़ाम की दृष्टि से भी काफ़ी इम्पोर्टेंट है। इसमें अपन इम्पोर्टेंट पॉइंट पढ़ेंगे जो कि आपके लिए एग्ज़ाम की दृष्टि से इम्पोर्टेंट रहेंगे। वो इम्पोर्टेंट पॉइंट देख लेंगे अपन। तो देखिए, सबसे पहले इसका कॉजेटिव एजेंट पूछ लेते हैं एग्जाम में कि इसका कॉजेटिव एजेंट क्या है। तो इसका जो कॉजेटिव एजेंट है वो एक बैक्टीरिया है जिसका नाम है बोर्डिटेला पर्टोसिस। बोर्डिटेला पर्टोसिस ये बैक्टीरिया का नाम है और ये इस कॉजेटिव एजेंट है, इससे ये इलनेस होती है और ये कंटाजियस डिजीज है। कंटाजियस डिजीज है तो इसका जो मोड ऑफ ट्रांसमिशन भी पूछ लेता है एग्जाम में कि किससे ये फैलती है। तो इसका जो मोड ऑफ ट्रांसमिशन है वो ड्रॉपलेट इन्फेक्शन है। ड्रॉपलेट इन्फेक्शन होता है, यानी कि ड्रॉपलेट के द्वारा ये फैलती है। ठीक है, तो ये इसका मोड ऑफ ट्रांसमिशन है और इसका इंक्यूबेशन जो पीरियड है वो 6 से 18 दिन होता है। स्पेशली इसमें ध्यान रखना, इसमें जो स्पेशली जो रेस्पिरेटरी जो ट्रैक्ट है वो अफेक्ट होता है। क्या है? रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट। रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट अफेक्ट होता है। तो रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में जो ब्रोंकाई है और नेजोफेरिंक्स है, नेजोफेरिंक्स से ब्रोंकाई तक का जो पार्ट है वो अफेक्ट होता है। ध्यान रहे, इसमें जो है जो रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट का जो पार्ट जो एल्वुलाई है वो अफेक्ट नहीं होता है। ये ध्यान रखना। इसमें एल्वुलाई जो है, लंग्स में जो एल्वुलाई है वो अफेक्ट नहीं होती है। एल्वुलाई नॉट अफेक्टेड, ये आपको ध्यान रखना है। कभी एग्जाम में पूछ सकता है कि कौन सा जो रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट का जो कौन सा हिस्सा है वो अफेक्ट नहीं होता है। तो इसमें जो एल्वुलाई है, लंग्स की जो एल्वुलाई है वो अफेक्ट नहीं होती है। और इसका जो अपने इंक्यूबेशन पीरियड देखा 6 से 18 दिन होता है। ये जो बोर्डिटेला पर्टोसिस है ये ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया, ध्यान रखना, ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया है। ये भी आपको ध्यान रखना है कि बोर्डिटेला पर्टोसिस ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया है और एनारोबिक बैक्टीरिया है। कैसा बैक्टीरिया है? एनारोबिक टाइप का बैक्टीरिया है। ओके, तो ये जनरल सा इसका इंट्रोडक्शन हो गया, जो कि इससे भी क्वेश्चन आते हैं। इस बीमारी के प्रिवेंशन के लिए वैक्सीन लगते हैं, जो कि डीपीटी वैक्सीन होता है। यानी कि इसकी प्रिवेंशन में जो डीपीटी वैक्सीन है वो लगता है। डीपीटी वैक्सीन, बच्चे का जन्म होता है तो उसमें जन्म के बाद में 6 वीक, 10 वीक एंड 14 वीक इस पे ये डीपीटी वैक्सीन लगते हैं। ठीक है, तो ये डीपीटी वैक्सीन का हो गया। तो ये प्रिवेंशन में है। अभी इसका आगे अपन देख लेते हैं जो इम्पोर्टेंट और क्या इसमें इम्पोर्टेंट है वो देखते हैं। देखिए फ्रेंड्स, ये रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट को अफेक्ट करता है। तो रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट से रिलेटेड इसमें साइन सिम्टम आएंगे। तो इसके जो साइन सिम्टम अपन पढ़ेंगे, तो साइन सिम्टम में इसमें 3 फेज होती है, 3 स्टेज होती है। कौन कौन सी स्टेज होती है? जो पहली स्टेज है उसको कैटरल स्टेज बोलते हैं। इसमें क्या होता है? सेक्रेशंस होते हैं और सेक्रेशंस की वजह से रेस्पिरेटरी जो ट्रैक्ट है वो अफेक्ट होता है, जिसमें उसकी म्यूकस मेम्ब्रेन है वो अफेक्ट होती है, जिसकी वजह से क्या होगा? कफिंग होगी। कफिंग, इसका जो मेन जो साइन सिम्टम में मेन जो साइन सिम्टम होता है वो वूपिंग कफ, यानी कि ये कफिंग होती है। खांसी चलती है, लगातार खांसी चलती है, जो कि इसकी जो सेकंड स्टेज आएगी उसमें लगातार खांसी चलेगी। वो उस स्टेज में लगातार खांसी चलती है। ठीक है, लगातार खांसी चलती है। और इसमें क्या होता है,
जो शुरू की जो स्टेज होती है, कैटरल जो स्टेज होती है वो कितने दिन की होती है? 7 to 10 डेज। शुरू के जो 7 to 10 डेज है उसमें ये स्टेज होती है 7 to 10 डेज। ओके, तो इसमें कंजक्टाइवाइटिस भी होता है, कंजक्टाइवाइटिस होता है, खांसी चलती रहती है जिसकी वजह से खाना नहीं खाएगा, और एनोरेक्सिया भी होता है, एनोरेक्सिया, और उसकी वजह से डिहाइड्रेशन और माल न्यूट्रिशन की शिकायत भी हो सकती है। इसमें जो शुरू के नॉर्मल साइन सिम्टम आते हैं, ठीक है, इनिशियली फेज में खांसी हो सकती है, उसके बाद में इसमें फीवर भी, माइल्ड फीवर भी हो सकता है, ठीक है, माइल्ड फीवर। तो ये जो पहली स्टेज है इसमें तो ध्यान रखना है, इसमें जो कैटरल स्टेज है उसका टाइम पूछ सकता है 7 to 10 डेज। इसका जो इम्पोर्टेंट जो पॉइंट आपको याद रखना है इस स्टेज में, तो जो फर्स्ट स्टेज होती है ना वो ही बहुत कम्युनिकेटिव स्टेज होती है, इसमें ही बीमारी एक पर्सन से दूसरे पर्सन में फैल सकती है। तो एग्जाम में पूछ सकता है कि कौन सी स्टेज में जो मोस्ट कम्युनिकेबल स्टेज होती है, तो वो फर्स्ट स्टेज होती है, ठीक है, मोस्ट कम्युनिकेबल। इस स्टेज का नाम आ सकता है डायरेक्ट ऑप्शन में कैटरल स्टेज ऐसा आ सकता है। तो मोस्ट कम्युनिकेबल है अर्ली स्टेज में, अर्ली के जो अर्ली टाइम होता है जो 7 to 10 डेज है उनमें ये मोस्ट कम्युनिकेबल है। अब जो इसकी जो डेंजरस जो स्टेज आएगी वो है पैरोक्सिमल स्टेज, है ना, सेकंड, ठीक है। जो सेकंड स्टेज है उसमें क्या लगातार खांसी, इंटरमिटेंट लगातार कंटिन्यूस जो खांसी है वो होगी इसमें, पैरोक्सिमल स्टेज। ये सबसे लॉन्ग टाइम की होती है, इसमें ध्यान रहे ये 1 वीक टू, इसका जो टाइमिंग पूछ सकता है 1 वीक टू, इसका 1 वीक टू 6 वीक तक हो सकती है। इसमें क्या है, जो कफिंग है वो लगातार कफिंग हो सकती है, यानी कि दिन में 40 से 50 एपिसोड भी हो सकते हैं इसके कफिंग के, यानी कि कंटिन्यूस कफिंग होती है इसमें। इसमें जो कफिंग होती है न्यूमेरियस रैपिड कफिंग होती है, ठीक है, न्यूमेरियस रैपिड कफिंग होएगी, जिसमें दिन के 40 to 50 एपिसोड भी हो सकते हैं। न्यूमेरियस रैपिड कफिंग, है ना, ये आपको ध्यान रखना है। और इसमें वोमिटिंग, यानी कि कफिंग होती रहेगी तो वोमिटिंग होने के चांस भी रहते हैं, वोमिटिंग, और जो खाना नहीं खाएगा उससे डिहाइड्रेशन और माल न्यूट्रिशन की शिकायत भी इसी स्टेज में होने लगती है। इसमें जो नोज ब्लीडिंग है वो भी हो सकती है, नोज ब्लीडिंग, बार बार खांसी आएगी उससे इरिटेशन होगा जिसकी वजह से नोज ब्लीडिंग भी हो सकती है, ठीक है। तो ये भी आपको ध्यान रखना है। इसमें जो खांसी होती है, वो जो कफिंग होती है वो नॉक्चुरल, मतलब नाइट के टाइम में ज़्यादा होती है ना, तो उसको नॉक्चुरल कफिंग, ठीक है, ये भी आपको ध्यान रखना है। ओके, ये लॉन्ग टाइम तक की स्टेज होती है, देखिए 1 वीक टू 6 वीक। तो इसका जो मेन जो करेक्टर होता है इस बीमारी का, इलनेस का, वो कंटिन्यूस कफिंग होता है, वो आपको कंट्रोलेबल जो है वो कफिंग होती है। तो ये इसका मेन करेक्टरिस्टिक्स होता है, ठीक है। अब इसके बाद में अपन देखते हैं इसकी जो थर्ड फेज होती है वो रिकवरी फेज के नाम से भी जानते हैं। डायरेक्ट एग्जाम में पूछ सकता है कि रिकवरी फेज या कन्वर्जेंट फेज, वो है थर्ड है रिकवरी फेज, जिसको कन्वर्जेंट फेज भी बोलते हैं, या इस कन्वर्जेंट फेज या कन्वर्जेंट स्टेज भी बोलते हैं, ठीक है। ये है, इसमें क्या है, रिकवरी फेज है, यानी कि इसमें रिकवरी होने लगती है, रिकवरी फेज भी इसे कहते हैं, ठीक है, ठीक है, इसको रिकवरी फेज भी कहते हैं। और इसमें जो स्पुटम है उसकी मात्रा भी कम होने लगती है, लेस स्पुटम प्रोडक्शन होने लगता है, लेस स्पुटम प्रोडक्शन, ठीक है। तो ये भी आपको ध्यान रखना है।
अभी अपन ने इसमें काफ़ी टॉपिक पढ़ लिए हैं, काफ़ी इम्पोर्टेंट जो पॉइंट है वो अपन ने देख लिए हैं इसमें। अब इसका देखते हैं जो डायग्नोसिस है, तो डायग्नोसिस कैसे करते हैं। कन्फर्मेटिव और गोल्ड स्टैंडर्ड डायग्नोसिस पूछ सकता है एग्जाम में कि इसमें प्रोटोसिस में गोल्ड स्टैंडर्ड जो डायग्नोसिस है वो कौन सा है, गोल्ड स्टैंडर्ड। इसमें मैंने आपको पहले बताया इसमें कि इसमें सेक्रेशंस होते हैं जिसकी वजह से जो उस सेक्रेशंस में जो बैक्टीरिया है उसको पता लगाएंगे कि जो स्पेसिफिक जो बैक्टीरिया है उसका पता लगा सकते हैं। तो इस गोल्ड स्टैंडर्ड टेस्ट जो कौन सा है वो है नेजोफेरेंजियल स्वाब टेस्ट, ठीक है। नेजोफेरेंजियल स्वाब टेस्ट ये गोल्ड स्टैंडर्ड है, एग्जाम में ये पूछ सकता है। ध्यान रहे इसमें बैक्टीरियल इन्फेक्शन होता है तो अपन देखते हैं कि जो बैक्टीरिया का जो इन्फेक्शन होता है उसमें ल्यूकोसाइटोसिस होता है। जो ल्यूकोसाइटोसिस होता है वो बहुत ज़्यादा मात्रा में WBC बढ़ती है, 30,000 से 80,000, ठीक है, इतनी WBC इसमें बढ़ जाती है। तो जिसको बोलते हैं मार्क्ड ल्यूकोसाइटोसिस, क्या बोलते हैं, मार्क्ड ल्यूकोसाइटोसिस 30,000 से 80,000 भी बढ़ सकती है। ये भी एक इसमें जांच करने का तरीका है। और इसमें जब एक्सरे करेंगे तो एक्सरे में क्या पता चलेगा, एक्सरे में जो एक्सरे करेंगे एक्सरे ऑफ चेस्ट है ना, तो उस चेस्ट का जो एक्सरे करेंगे तो उसमें अपने को पता चलेगा कि जो हाइलार ग्लैंड है वो इनलार्ज हो जाती है, हाइलार ग्लैंड। तो ध्यान रहे ये भी एग्जाम में पूछ सकते हैं। इसके बाद में इसका प्रिवेंशन हो गया। तो ट्रीटमेंट में ये बैक्टीरियल इन्फेक्शन है तो इसका जो ट्रीटमेंट है उसमें ब्रॉड स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक दी जाती है। डॉक्टर्स ब्रॉड स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक प्रिस्क्राइब करते हैं। तो ट्रीटमेंट में क्या है, ब्रॉड स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक्स, ब्रॉड स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक्स ये ट्रीटमेंट में दी जाती है, जिसमें कि एजिथ्रोमाइसिन दिया जा सकता है और एम्पिसिलिन पेनिसिलिन ग्रुप की एंटीबायोटिक्स दी जा सकती है, ठीक है। ये फिजिशियन प्रिस्क्राइब करते हैं। और इसमें जो अपना जो अपने से रिलेटेड जो मेन चीज़ है वो नर्सिंग केयर है। इस नर्सिंग केयर में क्या क्या देखते हैं, अगर बच्चा है तो उसमें क्या है, ध्यान रहे इसमें क्या है, डिहाइड्रेशन के चांस होते हैं। कॉम्प्लिकेशन में अपन देखेंगे डिहाइड्रेशन भी हो सकता है। तो उसमें क्या है, छोटा बच्चा है तो उसको कंटिन्यू फीडिंग है ना, ब्रेस्ट फीडिंग, उस पर ध्यान रखेंगे, ब्रेस्ट फीडिंग। और न्यूबॉर्न में ब्रेस्ट फीडिंग, इन्फेंट में। और क्या रखेंगे उसमें, वाटर का जो है, जैसे कि 5 साल का बच्चा है तो उसमें वाटर पानी कंटिन्यूस उसको वाटर फ्रिक्वेंटली उसको जो वाटर है वो दिया जाएगा जिससे कि डिहाइड्रेशन ना हो, जैसे कि 5 साल का या 3 साल का बच्चा है उसको, ठीक है। ये हो गया इसमें नर्सिंग पॉइंट्स में। अगर इसमें ज़्यादा ये सीवियर कंडीशन होती है तो उसमें क्या होता है, साइनोसिस होने के भी चांस रहते हैं ना, साइनोसिस, क्योंकि ऑक्सीजन सप्लाई प्रॉपर नहीं पहुंच पाती है ब्लड में और उससे क्या है साइनोसिस होने के चांस रहते हैं। तो उसमें अगर ज़्यादा सीरियस कंडीशन हो सकती है तो उसमें ऑक्सीजन भी दिया जा सकता है, ठीक है। ऑक्सीजन आसपास का जो एनवायरनमेंट है उसको क्या करेंगे अपन, वेंटिलेटेड रखेंगे, वेंटिलेटेड एनवायरनमेंट, ठीक है। जो एनवायरनमेंट है उसको वेंटिलेटेड रखेंगे, वेल वेंटिलेटेड, ठीक है। उसके बाद में इसमें अपन देख लेते हैं, इसमें एग्ज़ाम में जो क्वेश्चन पूछा जा सकता है वो ये है कि इसमें इसके कॉम्प्लिकेशन भी पूछे जा सकते हैं, ठीक है। तो अपने देखा इसमें ब्रोंकस जो है या रेस्पिरेटरी जो ट्रैक्ट है एल्विलाई को छोड़ के अफेक्ट होता है। तो उसमें अपन देख लेते हैं कि क्या क्या साइन सिम्टम होते हैं। तो लंग्स से रिलेटेड है, लंग्स से रिलेटेड साइन सिम्टम में एटेलेक्टेसिस हो सकता है, एटेलेक्टेसिस हो सकता है और न्यूमोनिया हो सकता है। बच्चे को न्यूमोनिया हो जाएगा, छोटे बच्चे को
न्यूमोनिया, क्योंकि ये इसका जो एज ग्रुप है, एज ग्रुप ध्यान रखें, इसका जो एज ग्रुप है वो एज ग्रुप है वो शुरू का जो 5 ईयर है, 5 ईयर तक के बच्चे इसमें ज़्यादा इफेक्ट होते हैं ना, ठीक है, 5 ईयर तक के बच्चे इसमें ज़्यादा इफेक्ट होते हैं। तो न्यूमोनिया है, ये भी हो सकता है कॉम्प्लिकेशन में। और दूसरा है माल न्यूट्रिशन, कि इसमें लगातार कफिंग होती रहती है तो बच्चा डिस्कम्फर्ट रहेगा, जिसकी वजह से खाना प्रॉपर नहीं खा पाएगा और माल न्यूट्रिशन की शिकायत भी हो सकती है ना। और ये चीज़ें हो सकती है। इसके बाद में ब्रेन में क्या इफेक्ट आ सकते हैं, ब्रेन की जो इंसेफेलोपैथी होती है वो हो सकती है, ठीक है, इंसेफेलोपैथी भी हो सकती है। तो इसके ये कॉम्प्लिकेशन है, कॉम्प्लिकेशन अपने देखें, कॉम्प्लिकेशन के बारे में भी पूछ सकते हैं। ट्यूबरकुलोसिस भी हो सकता है, ट्यूबरकुलोसिस भी हो सकता है। तो ये अपन ने इसके बारे में देखा, ये छोटा सा टॉपिक था, लेकिन इसमें इंपॉर्टेंट चीज़ जो पूछने लायक है वो क्या है फ्रेंड्स, इसमें जो पूछने लायक जो है बात वो है कि इसका एक पॉजिटिव एजेंट पूछ सकते हैं, डीपीटी वैक्सीनेशन के बारे में पूछा जा सकता है, कब कब दिया जाता है, और इसकी जो कॉम्प्लिकेशन है वो पूछ सकते हैं। और इसकी जो स्टेज है, स्टेज में जो कैटरल जो स्टेज है, मोस्ट कम्युनिकेबल स्टेज कौन सी है वो है, इसमें 4-5 जो पॉइंट है मेन, उनके बारे में बार बार क्वेश्चन आता रहता है। तो आशा करता हूँ कि आपको ये समझ में आया होगा अच्छे से। कमेंट में बताइएगा कि वीडियो आपको कैसा लगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग।